अगर आपकी टाइपिंग स्पीड कुछ ऐसी है तो इन ट्रिक्स की मदद से आपकी टाइपिंग स्पीड ऐसी हो जाएगी। आपको सबसे पहले typingtest.com वेबसाइट पर जाना है। यहाँ पर आपके टाइपिंग को एडवांस लेवल पर ले जाने के लिए बहुत सारे टेस्ट और गेम है, वो भी फ्री। मेंबर्स आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है और इस वीडियो को सेव और अपने जरूरतमंद दोस्तों को शेयर करना है। इस वेबसाइट में आपको मैं एक गेम खेल कर दिखाता हूँ। ये मेरा फेवरेट गेम है, इसमें आपको बहुत मजा आएगा। इस गेम में आपको नीचे कुछ सेंटेंस दिए हैं, आपको इस सेंटेंस को एज इट इज टाइप करना है और आप जितना सही टाइप करेंगे उतनी तेज आपकी कार आगे जाएगी। इस वेबसाइट में ऐसे ही बहुत सारे गेम और टेस्ट है, जिससे आपकी टाइपिंग स्पीड बहुत अच्छी हो जाएगी। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।